ये लड़की अपने मुंह में से चिंगम निकालकर SIM कार्ड चिपका के नीचे फेंक देती है, जो एक डिलीवरी बॉय के बैग पर जाकर गिरता है, जिसे लेकर यह कहता है, अरे ये चिंगम में सटा सिम तो 4th फ्लोर के टीना मैम ने फेंका है, लगता है वह किसी मुसीबत में है। दरअसल इस डिलीवरी बॉय को मैम से पहले से ही जान पहचान था, इसलिए यह उस सिम कार्ड को अपने मोबाइल के अंदर लगाकर चेक करने लगता है कि आखिर मसला क्या है। तभी इसका पति आकर पूछता है, तुम दिन के दोपहर में बालकोनी में क्या कर रही हो? तब लड़की झूठ बोलती है कि मैं अपनी बाल संवार रही थी। तो फिर लड़का कहता है, जरा तुम अपना फोन मुझे दो। तो लड़की डरते हुए अपना फोन निकालकर इसे देती है, जिसे लेकर यह कहता है, अचानक से आज मुझे खबर आई है कि तुम्हारी बीवी का आशिक आज 11 बजे तुमसे मिलने आने वाला है, इसलिए मैं जल्दी अपने ऑफिस से छुट्टी लेकर यहाँ आया हूँ। तो अगर तुम्हारा आशिक आज मुझे पकड़ा गया तो मैं उसका हाथ तोड़कर पिछवाड़ा में गाड़ दूंगा। तो फिर आगे जो हुआ उसे देखने से पहले अगर आप अल्लाह से प्यार करते हैं तो कमेंट में अल्लाह लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। गेट खोलने पर सफाई कर्मचारी रहता है। दरअसल डिलीवरी बॉय पहले ही इसके आशिक को न आने का सूचना दे दिया था।